नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप लोगों का हमारे चैनल पर। आज हम आप लोगों से बात करने वाले हैं एक ऐसी टाइफॉइड स्टेन के बारे में जिसका प्राइस लगभग 300 से लेकर 700 तक हो सकते हैं। सो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये टाइफॉइड स्टेन हमने फ्लिपकार्ट से मंगवाया है, तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं। तो दोस्तों, ये रहा हमारा टाइफॉइड स्टेन। तो अभी हम आप लोगों को दिखाने जा रहा है इस टाइफॉइड में स्टेन में आप लोगों को क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। ये टाइफॉइड 3110, इसमें आप लोगों को मिलने वाला है 3-वे हेड, बुल्ट इन लेवल, 4 सेक्शन एल्यूमिनियम लेग्स और क्विक लेवल लॉक। तो दोस्तों, ये है हमारा टाइफॉइड स्टेन। इसका बॉडी एल्यूमिनियम से बना हुआ है। अभी हम आपको दिखाने वाला है इसका कितने लेंथ तक इंक्रीज कर सकते हैं। तो हम लोगों ने इसका लेंथ इंक्रीज कर दिया। तो अभी बात करते हैं हम इसकी ऊपर पार्ट की तरह। आप लोग इसे भी इंक्रीज कर सकते हैं। और इसके साथ आपको मिलता है एक मोबाइल होल्डर। तो चलिए हम इसे फिट करते हैं। आइए हम मोबाइल प्लेस करते हैं। आप देख रहे हैं इसके कैमरा, हम कैमरा भी निकल रहे हैं। तो आप इसको 360 डिग्री तक रोटेट कर सकते हैं। आप ये ऊपर नीचे कर सकते हैं, आसानी से आप अप डाउन कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आप लोगों का हमारा ये वीडियो? अगर आप लोगों का हमारा वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कमेंट शेयर करके बता दीजिएगा। अगर जिन लोगों ने हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।